नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पूरब टाइम्स हेल्थ एंड फिटनेस चैनल में। क्या आप जानते हैं कि जिस पीपल के पेड़ को हम भारतीय संस्कृति में देवताओं का वास मानकर पूजनीय मानते हैं, वही पेड़ आयुर्वेद की दुनिया में एक महाऔषधि सुपर मेडिसिन के रूप में जाना जाता है। सदियों से हमारे ऋषि मुनि और आयुर्वेदाचार्य पीपल के फल, छाल, पत्तों, दूध और जड़ों का उपयोग असाध्य रोगों के उपचार में करते आए हैं। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखें तो पीपल का वानस्पतिक नाम फाइकस रिलीजियोसा है। यह दुनिया के उन गिने चुने वृक्षों में से है जो 24 घंटे ऑक्सीजन छोड़ते हैं। आयुर्वेद के महान ग्रंथ चरक संहिता और सुश्रुत संहिता में इसे स्वास्थ्य, दीर्घायु और रोग प्रतिरोधक क्षमता इम्यूनिटी बढ़ाने वाला सर्वगुण संपन्न वृक्ष माना गया है। आज के इस विशेष और विस्तृत वीडियो में हम गहराई से जानेंगे कि पीपल का फल और छाल असल में क्या है, इसमें कौन कौन से एक्टिव कंपाउंड्स पाए जाते हैं और इसके 20 सबसे महत्वपूर्ण आयुर्वेदिक फायदे क्या हैं। साथ ही हम इसके सेवन का सही तरीका और सावधानियां भी जानेंगे। तो इस महत्वपूर्ण जानकारी को अंत तक जरूर देखें। पीपल क्या है? पीपल एक विशाल, दीर्घायु और सदाबहार वृक्ष है जिसकी जड़ें जमीन में बहुत गहराई तक जाती हैं। आयुर्वेद के अनुसार तासीर, पोटेंसी, पीपल की तासीर शीतल ठंडी होती है। दोष संतुलन, यह शरीर में बढ़े हुए पित्त और कफ दोषों को शांत और संतुलित करने में अचूक है। इसके कसैले और मधुर रस के कारण यह रक्त को शुद्ध करने में सहायक होता है। फल और छाल, पीपल के फल छोटे और गोलाकार होते हैं। कच्चे में ये हरे होते हैं और पकने पर गहरे बैंगनी या काले रंग के हो जाते हैं। वहीं इसकी छाल में टैनिन, सिलिका और कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो मानव शरीर के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। पीपल के फल और छाल के 20 चमत्कारी आयुर्वेदिक फायदे। सबसे पहले, पाचन तंत्र को फौलाद बनाना। यदि आपको अक्सर अपच, गैस, एसिडिटी या पेट भारी रहने की समस्या रहती है तो पीपल के पके हुए फलों का चूर्ण रामबाण है। यह जठराग्नि को प्रदीप्त करता है और पाचन क्रिया को सुचारू बनाता है। क्रोनिक कब्ज, कॉन्स्टिपेशन से हमेशा के लिए राहत। आज की खराब जीवन शैली के कारण कब्ज एक आम समस्या है। पीपल के सूखे फलों को संभाग सौंफ के साथ पीसकर रात को गुनगुने पानी से लेने से आंतों की पेरिस्टालसिस मूवमेंट कार्यक्षमता बढ़ती है, जिससे सुबह पेट खुलकर साफ होता है। दस्त और पेचिश, डायरिया एंड डिजेंट्री में तुरंत आराम। जहां एक तरफ यह कब्ज मिटाता है, वहीं दूसरी तरफ यदि दस्त या पेचिश की समस्या हो तो पीपल की छाल का काढ़ा स्तंभक के रूप में काम करता है। ये आंतों की सूजन को कम कर दस्त को तुरंत रोकता है। नेचुरल डिटॉक्सिफायर, रक्त शुद्धि। पीपल शरीर की प्राकृतिक सफाई प्रक्रिया डिटॉक्सिफिकेशन को तेज करता है। इसके छाल का नियमित और सीमित सेवन करने से रक्त में मौजूद टॉक्सिन्स, विषाक्त पदार्थ, मूत्र और पसीने के रास्ते बाहर निकल जाते हैं, जिससे चेहरा चमकदार बनता है। पुरानी खांसी और बलगम, रेस्पिरेटरी रिलीफ का नाश। बदलते मौसम में होने वाली खांसी, गले की खराश और छाती में जमे बलगम को पिघलाने में पीपल के फल का चूर्ण बेहद मददगार है। इसे शहद के साथ चाटने से श्वसन नली साफ होती है। दमा, एज्मा के रोगियों के लिए संजीवनी। श्वसन तंत्र के रोगों के लिए पीपल को आयुर्वेद में विशेष स्थान प्राप्त है। पीपल की सूखी छाल और फलों को बराबर मात्रा में मिलाकर बनाया गया चूर्ण दमा के दौरों की तीव्रता को कम करने और फेफड़ों की कार्यक्षमता बढ़ाने में सहायक माना जाता है। इम्यून सिस्टम को बूस्ट करना। पीपल में भरपूर मात्रा में फ्लेवोनॉइड्स और बायोएक्टिव कंपाउंड्स पाए जाते हैं। यह शरीर के टी सेल्स को सक्रिय करता है, जिससे रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होती है और शरीर वायरल और बैक्टीरियल संक्रमणों से लड़ पाता है। एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण, सूजन और दर्द में राहत। शरीर के भीतर किसी अंग में सूजन हो या जोड़ों में दर्द, आर्थराइटिस, पीपल की छाल में मौजूद सूजन रोधी गुण दर्द और सूजन को प्राकृतिक रूप से कम करते हैं। घावों को तेजी से भरना, वाउंड हीलिंग। अगर कोई घाव पुराना हो गया हो और ठीक ना हो रहा हो तो पीपल की छाल को घिसकर या उसके पाउडर का लेप लगाने से घाव जल्दी सूखता है। इसमें मौजूद एंटीसेप्टिक तत्व संक्रमण को फैलने से रोकते हैं। त्वचा विकार, स्किन डिजीजेज से मुक्ति। फोड़े फूंसी, दांत खाज, खुजली और एक्जिमा जैसी त्वचा समस्याओं में पीपल की छाल का काढ़ा पीने और इसका लेप लगाने से चमत्कारी लाभ होता है। यह कुष्ठ रोगों के पारंपरिक उपचार में भी उपयोग किया जाता है। मसूड़ों की कमजोरी और पायरिया से निजात। यदि मसूड़ों से खून आता है या दांत हिलते हैं तो पीपल की छाल के काढ़े में थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर कुल्ला गागल करने से मसूड़े पत्थर जैसे मजबूत हो जाते हैं और मुंह की दुर्गंध दूर होती है। मुंह के छालों, माउथ अल्सर्स का अचूक इलाज। पेट की गर्मी के कारण होने वाले मुंह के छालों पर पीपल की छाल का काढ़ा या इसके पत्तों का रस लगाने से ठंडक मिलती है और छाले 1 से 2 दिन में ठीक हो जाते हैं। डायबिटीज नियंत्रण में सहायक। आधुनिक शोध भी मानते हैं कि पीपल की छाल में एंटी हाइपरग्लाइसेमिक गुण होते हैं। यह इंसुलिन के स्राव को संतुलित करने और ब्लड शुगर लेवल को अचानक बढ़ने से रोकने में मदद कर सकता है। हार्ट हेल्थ, हर्डल फ्री हार्ट के लिए वरदान। पीपल में पाए जाने वाले शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट्स धमनियों, आर्टरीज में बैड कोलेस्ट्रॉल एलडीएल को जमने से रोकते हैं। यह दिल की धड़कन को सामान्य रखता है और कार्डियोवैस्कुलर स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यूटीआई में राहत।
पेशाब में जलन होना, रुक रुक कर आना या मूत्र मार्ग में संक्रमण होने पर पीपल की छाल और जड़ का काढ़ा पीने से शरीर की गर्मी शांत होती है और यूरिनरी सिस्टम ठीक से काम करने लगता है। प्राकृतिक एंटीपायरेटिक, बुखार में आराम, मलेरिया या सामान्य मौसमी बुखार के बाद आने वाली शारीरिक कमजोरी और आंतरिक हरारत को दूर करने के लिए पीपल की छाल का काढ़ा एक बेहतरीन गिलोय के विकल्प के रूप में काम करता है। शारीरिक कमजोरी और थकान एनर्जी बूस्टर को मिटाए। भागदौड़ भरी जिंदगी में यदि आप हमेशा थका हुआ महसूस करते हैं तो पीपल के पके फलों के चूर्ण को मिश्री और दूध के साथ लेने से शरीर को तुरंत ऊर्जा मिलती है और सप्त धातुओं का पोषण होता है। ब्लीडिंग डिसऑर्डर, रक्तस्राव पर नियंत्रण, नाक से खून बहना, नकसीर या मसूड़ों से अत्यधिक खून आने की स्थिति में पीपल के कसैले गुण रक्त वाहिनियों को सिकोड़ते हैं, जिससे अत्यधिक ब्लीडिंग पर तुरंत रोक लगती है। महिला स्वास्थ्य के लिए उपयोगी। महिलाओं में पीरियड्स की अनियमितता, अत्यधिक ब्लीडिंग या ल्यूकोरिया, सफेद पानी जैसी समस्याओं में पीपल की छाल का काढ़ा या चूर्ण गर्भाशय को शक्ति देता है और हार्मोन्स को संतुलित करता है। स्ट्रेस रिलीफ और मानसिक शांति। पीपल का पेड़ अकेले ही इतना अधिक ऑक्सीजन और फाइटोनसाइड्स छोड़ता है कि इसके नीचे बैठने मात्र से ही कॉर्टिसोल, तनाव हार्मोन का स्तर कम होता है। आयुर्वेद कहता है कि मानसिक तनाव, एंग्जाइटी और अनिद्रा से जूझ रहे लोगों को पीपल के नीचे ध्यान जरूर करना चाहिए। उपयोग करने का सही तरीका। पीपल फल चूर्ण, मात्रा 1 से 3 ग्राम, लगभग आधा छोटा चम्मच। तरीका, सुबह और शाम को हल्के गुनगुने पानी, दूध या शहद के साथ इसका सेवन करें। यह पाचन और शारीरिक कमजोरी के लिए सबसे उत्तम है। पीपल छाल का काढ़ा, मात्रा 20 से 30 मिलीलीटर, लगभग 2 से 3 बड़े चम्मच। तरीका, लगभग 10 ग्राम पीपल की छाल को 2 कप पानी में डालकर तब तक उबालें जब तक कि पानी आधा कप न रह जाए। इसके बाद इसे छानकर हल्का गुनगुना होने पर पिएं। यह त्वचा रोगों, सांस की समस्याओं और आंतरिक सूजन में लाभकारी है। बाहरी या स्थानीय उपयोग। मात्रा आवश्यकतानुसार। तरीका, त्वचा संबंधी समस्याओं, घावों या चोट पर पीपल की छाल के बारीक चूर्ण को पानी या गुलाब जल के साथ मिलाकर गाढ़ा लेप, पेस्ट बनाएं और प्रभावित जगह पर लगाएं। कुल्ला करने के लिए इसके छाल के काढ़े से दिन में 2 बार कुल्ला, गार्गल करने से मसूड़ों की सूजन और मुंह के छालों में तुरंत आराम मिलता है। सावधानियां। पीपल पूरी तरह से प्राकृतिक और सुरक्षित है, फिर भी आयुर्वेद में अति सर्वत्र वर्जयेत, अधिकता हमेशा नुकसानदेह होती है, कहा गया है। सीमित मात्रा। इसका अत्यधिक मात्रा में सेवन करने से पेट में हल्की मरोड़ या ठंडक ज्यादा बढ़ सकती है। गर्भावस्था। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इसके सेवन से पहले आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह अवश्य लेनी चाहिए। चिकित्सीय परामर्श। यदि आप किसी गंभीर बीमारी जैसे क्रोनिक किडनी रोग या गंभीर मधुमेह की दवाइयां ले रहे हैं तो इसे सप्लीमेंट के रूप में लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। तो दोस्तों, आज हमने जाना कि हमारे मोहल्ले में खड़ा पीपल का वृक्ष केवल आस्था का केंद्र ही नहीं बल्कि औषधियों का एक चलता फिरता अस्पताल है। इसके फल, छाल और पत्तियां हमें बिना किसी साइड इफेक्ट के निरोगी काया दे सकती हैं। प्रकृति के इस अनमोल खजाने का सम्मान करें और अपने जीवन में आयुर्वेद को अपनाएं। अगर आपको यह जानकारी उपयोगी और महत्वपूर्ण लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके हमारा उत्साह बढ़ाएं और अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर जरूर करें ताकि वे भी इस चमत्कार का लाभ उठा सकें। और ऐसी ही सेहत से जुड़ी बेहतरीन जानकारियों के लिए हमारे चैनल पूरब टाइम्स हेल्थ एंड फिटनेस को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना न भूलें। आपका स्वास्थ्य ही हमारी प्राथमिकता है। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।